हेलो एवरीवन। मैं आज बात कर रही हूँ कि अगर आपको बार बार खांसी आ रही हो और काफ़ी कंट्रोल करने पे उपाय करने पे भी वो सही नहीं हो रही है, तो आप क्या ऐसी टेक्निक अपना सकते हैं जिससे हम अपनी खांसी को कंट्रोल कर सकें। हमें ठंडी लग जाती है या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, उसकी वजह से बार बार खांसी आती है, तो अचानक से खांसी आती है, तो उसे कैसे हम अपने खांसी को घरेलू उपाय से सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप भी इस समस्या से जूझ रहे हैं, आप काफ़ी समय से आपको खांसी आ रही है और आपका इन्फेक्शन है या कुछ भी है, आप नहीं इस पे कंट्रोल कर पा रहे हैं, तो कुछ आप घरेलू उपाय कर सकते हैं जिससे आप इस खांसी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें जो हम पानी पीते हैं उसे हमें हल्का गुनगुना पीना होगा, और सुबह उठते हैं तो भी हमें गर्म पानी ही हम पिएँ। गर्म यानी कि खौलता पानी नहीं पीना है, हमें गुनगुना पानी पीना है। गुनगुने से हल्का सा सहने लायक पानी हो, जिससे हमारा गला ना जले, लेकिन ऐसा पानी हो कि वो गर्मी दे। गर्म पानी हो, गुनगुना पानी हो, ऐसे पानी को हम पी सकते हैं। या फिर गर्म पानी में नींबू और शहद मिलाकर भी पीने से गले की जलन जो है वो कम होती है, और इससे आपकी खांसी में कंट्रोल होता है। रात में आप सो रहे हैं तो सोने से पहले भी अगर प्यास लग रही है आपको, तो गुनगुना पानी ही आपको पीना है। ठंडे पानी से आपको दूरी बना लेनी है। और इसके बाद जो दूसरा उपाय है वो है अदरक। अदरक को एक आयुर्वेदिक औषधि के रूप में यूज करते हैं, काफ़ी लोग दवाओं के रूप में यूज करते हैं। तो अदरक में जो एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, इसकी वजह से ये हमारी खांसी को कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्पफुल है, गले की सेहत के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो अदरक का जूस हो या अदरक वाली चाय पीने से भी खांसी में राहत मिलती है। इसके साथ एक तुलसी की पत्तियाँ चबाने या खाने से भी खांसी को हम कंट्रोल कर पाते हैं। और हल्दी हल्दी अपने आप में भी एंटीसेप्टिक की तरह है एक, इसे भी आयुर्वेदिक दवाओं में यूज किया जाता है। ये इन्फेक्शन को रोकने में भी काफ़ी हेल्पफुल है। तो हल्दी का जो है, हल्दी को दूध में मिला के हल्दी वाला दूध हम पी सकते हैं, इससे भी हमारी खांसी कंट्रोल में हो सकती है। और पानी हमें ज़्यादा मात्रा में पीना होगा, जिससे गले की सूजन जो है वो कम हो, और इसमें गले में जो म्यूकस है जिसकी वजह से खांसी आती है, गले में थोड़ी सी गुदगुदी या इचिंग टाइप से होती होगी जिसकी वजह से खांसी आती है, तो वो म्यूकस को भी पतला करता है। ज़्यादा पानी हम पिएंगे तो हमारे शरीर में जो है पानी की क्वांटिटी बढ़ेगी, जिसकी वजह से म्यूकस जो है वो भी पतला होगा। इसके साथ ही हमें अपनी जीवन शैली यानी कि लाइफ स्टाइल में भी कुछ बदलाव करने होते हैं, जैसे कमरे में ह्यूमिडिटी का उपयोग करें, जिससे कि रूम में आपके जहाँ पे आप रह रहे हैं वहाँ पे हवा में नमी बनी रहे। और साथ ही थोड़ा सा अपने आप को ऐसी स्थिति में अपने गले को आराम दें, अपने आप को आराम दें, जिससे कि हमारा इम्यून सिस्टम जो है बेहतर चले, इम्यूनिटी स्ट्रांग हो। और इसके साथ ही अगर ऐसे उपायों को करने के बाद भी आपको कुछ आराम ना मिल रहा हो, तो आप इसके लिए डॉक्टर से मिल सकते हैं, डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं, और डॉक्टर के परामर्श से ही आप कोई भी दवा लें। अपनी मर्ज़ी से कोई भी टेबलेट ना स्टार्ट करें, डॉक्टर को आप दिखाएं, उनसे कंसल्ट करें, उसके बाद ही कोई दवा खाएं। अगर कोई एलर्जिक टेस्ट डॉक्टर कहते हैं कराने को, तो उससे भी आप कराएं, ताकि ये आपका क्लियर हो जाए कि कोई एलर्जी है या फिर कोई और कुछ लक्षण हैं। तो आप एक बार, अगर ये सब करने पे भी आपको फ़ायदा नहीं हो रहा, तो एक बार ज़रूर आप डॉक्टर से मिलें। अगर लंबे समय से खांसी चली आ रही है, 1-2 महीने हो जा रहे हैं, तो फिर आप डॉक्टर से ज़रूर दिखाएं, सिर्फ घरेलू उपाय ना करें।